नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर शुभम अग्रवाल है। आज हम बात करेंगे घुटने के अंदर या फिर शरीर के जोड़ों के अंदर पॉपिंग साउंड या फिर कट-कट की आवाज़ आने के कारणों के बारे में। तो कट-कट की जो आवाज़ है अपने घुटने के अंदर मोस्ट कॉमनली आती है, ये क्यों आती है? इसके मुख्य रूप से 2 कारण होते हैं। पहला कारण जो होता है वो क्रेपिटस साउंड होता है और दूसरा कारण अपना पॉपिंग साउंड होता है। क्रेपिटस साउंड का मतलब चर-चर की आवाज़ आना घुटने में से, जो आम तौर पर अपनी जो पटेला हड्डी होती है, ये अपनी फीमर हड्डी के सॉकेट के अंदर रगड़ खाती है। इस चक्कर में आती है। तो क्रेपिटस साउंड जो होता है वो यूँ रगड़ के जब ये वापस अंदर जाता है और मुड़ के वापस सीधा होता है, तो इस पटेला हड्डी के, इस फीमर हड्डी के भिड़ने की वजह से आती है। दूसरी साउंड होती है कट-कट की आवाज़, जिसे हम पॉपिंग साउंड कहते हैं। तो पॉपिंग साउंड हमारे जॉइंट्स में इसलिए आती है क्योंकि हमारे जॉइंट्स के अंदर नाइट्रोजन गैस, N2O जो गैस होती है, नाइट्रोजन ऑक्साइड, वो हमारे जॉइंट के स्पेस के अंदर इकट्ठी हो जाती है। तो नाइट्रोजन ऑक्साइड के जो बबल्स होते हैं वो हमारे जॉइंट के अंदर चले जाते हैं और वो नाइट्रोजन ऑक्साइड के जो बबल्स होते हैं वो सतह पर आके फूट जाते हैं। तो उन बबल्स के सतह पर आने के फूटने की वजह से हमारे जॉइंट्स के अंदर कट-कट की आवाज़ आती है। यदि ये कट-कट की आवाज़ आ रही है तो आपको चिंता करने का विषय नहीं है। कट-कट की आवाज़ आने में अपने जॉइंट्स, हाथ के जॉइंटों में भी कट-कट की आवाज़ आती है। हमारे पैर के जॉइंटों में भी ऐसे ही कट-कट की आवाज़ आ सकती है। अपन को ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। परंतु अगर कट-कट की आवाज़ के साथ में अपने घुटनों में दर्द भी है या अपन को चलने के अंदर लचक पड़ रही है या फिर अपन को चलते-चलते किसी और तरह की तकलीफ आ रही है, तो हमें ज़रूर ऑर्थोपेडिशियन से मिलना चाहिए और उसको जाकर बताना चाहिए, क्योंकि इस चीज़ के कुछ और अलग कारण निकल सकते हैं, जैसे कि घुटने में घिसाव आ जाना, घुटने में किसी तरह के लिगामेंट की चोट लग जाना या फिर घुटने के अंदर कार्टिलेज का डिफेक्ट आ जाना। ऐसी और वीडियोस के लिए प्लीज़ हमें लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसा कंटेंट हम आपको लेकर आते रहेंगे फ्यूचर। थैंक यू।